Hi everybody, welcome to your Legal Buddy. So we are continuing our lectures on prevention on money laundering act. Today we will be talking about section 68 and we are about to end PMLA. So last very few videos are left. So thank you for watching and please continue on. Please continue to watch other playlists that I have created. So currently section 68, notices etc. not to be invalid on certain grounds. So we will be talking about what are the grounds on which notice is not invalid. Okay? No notice, summons, order of documents or other proceeding furnished or made or issued or taken or perpetrated would be have furnished or made or issued or taken in pursuance of any of the provisions of this act shall be invalid and shall be deemed to be invalid merely by reason of any mistake, defect or omission in such notice. ठीक है, कह रहा है कि अगर नोटिस में किसी छोटा मोटा डिफेक्ट हो गया है या समन में या ऑर्डर डॉक्यूमेंट में कोई छोटा मोटा डिफेक्ट हो गया है then that will not be considered as an invalid notice. ठीक है ना, बस इतना कुछ कह रहा है कि अगर समन में कोई छोटा मोटा डिफेक्ट हो गया है तो दैट समन विल नॉट बी कंसिडर्ड एज इनवैलिड. सेम चीज ऑर्डर के लिए, ऑर्डर में भी कोई छोटा मोटा टेक्निकल या एक क्या कहते हैं जो टाइपिंग मिस्टेक टाइप का कुछ हो गया तो दैट विल नॉट बी कंसिडर्ड एज अ इनवैलिड ऑर्डर या इनवैलिड समन या इनवैलिड डॉक्यूमेंट. ठीक है, सेक्शन 69 व्हाट डज इट से? इट सेज रिकवरी ऑफ फाइन और पेनल्टी. Where any fine or penalty imposed on any person under this section, under section 16 or 63 is not paid within 6 months. अब हम लोग ने कल देखा था कि 63 और section 13 के अंदर fine लगता है अगर आप PMLA के किसी provision को follow ना करा जाए तो आपको fine लग जाता है. And now if that fine is not paid within 6 months on the day of imposition of fine or penalty, director or any other person authorized by him in this behalf may proceed to recover the amount from the said person in the same manner as prescribed in Schedule 2 of Income Tax Act. ठीक है, अब कह रहा है कि शेड्यूल 2 ऑफ इनकम टैक्स एक्ट में जिस तरीके से भी अमाउंट को रिकवर करने की प्रोसीडिंग दे रखी है सेम उसी तरीके से आप पीएमएलए में जो अमाउंट आपके ऊपर लीवी करा गया है उसको आप रिकवर कर सकते हो. ठीक है, एंड द रिकवरी पर्सन विल हैव ऑल द पावर्स ऑफ द टैक्स रिकवरी ऑफिसर. ठीक, वेरी इंटरेस्टिंग. ठीक, एग्जाम में आपसे नहीं पूछेगा किस तरीके की पावर है, आपसे पूछा जाएगा कि किसकी ताकत के बराबर ताकत दी गई है. तो इनकम टैक्स एक्ट में इनकम टैक्स रिकवरी टैक्स रिकवरी ऑफिसर की पावर है. ठीक है ना, अब देखते हैं. अब लिखा हुआ है ऑफेंसेस बाय कंपनीज, वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़िए, इसमें एक सवाल फंसते हैं. वेयर अ पर्सन कमिटिंग अ कंट्रावेंशन ऑफ एनी ऑफ द प्रोविजंस ऑफ पीएमएलए और एनी रूल, डायरेक्शन और ऑर्डर मेड देयर अंडर इज अ कंपनी. कह रहा है पीएमएलए एक्ट या पीएमएलए रूल्स रिलेटेड कोई भी चीज को अनफॉलो करा गया और वो अनफॉलो करने वाला कोई और नहीं बस बल्कि एक कंपनी है. ठीक, नाउ तो क्या होगा, देन एवरी पर्सन हु एट द टाइम ऑफ कंट्रोवर्शन कंट्रोवर्शन वॉज कमिटेड वॉज इन चार्ज ऑफ एंड वॉज रिस्पॉन्सिबल टू द कंपनी फॉर द कंडक्ट ऑफ बिजनेस ऑफ द कंपनी. ठीक है, अब देखिए इसमें क्या है, अगर किसी कंपनी ने पीएमएलए का कोई प्रोविजन फॉलो नहीं करा देन हु विल बी लाइबल. इसमें लिखा है एवरी पर्सन हु एट द टाइम ऑफ कंट्रोवर्शन वॉज इन चार्ज ऑफ एंड वॉज रिस्पॉन्सिबल टू द कंपनी. हर वो आदमी लाइबल होगा whosoever is responsible to the company for the conduct of business. ठीक, that will be liable. ठीक, as well as the company shall be deemed to be guilty of contravention and shall be liable to be proceeded against and punished accordingly. बहुत ही dangerous provision भाई. ठीक, आगे कहता है provided that nothing in this subsection shall render any such person liable to punishment if he proves that the contravention took place without. अब से अगर मान लीजिए आपके ऊपर इल्जाम लग जाता है कि आप you are in charge of the company. Now you have to prove that whatever business took place that was not within your knowledge. ठीक, whatever business took place and during that phase money laundering occurred, then you have to prove that you were not in charge of that business and you have also to prove that although you were in charge of the business you did not know that such thing is happening. ठीक, और company से हम लोग यहाँ पे पार्टनरशिप फर्म और एसोसिएशन ऑफ इंडिविजुअल्स को भी इंक्लूड करते हैं. ठीक, नाउ कह रहा है कि द प्रोविजन ऑफ दिस एक्ट शैल हैव इफेक्ट नॉट स्टैंडिंग एनीथिंग इनकंसिस्टेंट देयरविद. अब वो कह रहा है कि पीएमएलए के प्रोविजन तो भैया लागू होंगे, इससे इनकंसिस्टेंट अगर कहीं कुछ और भी लिखा है तो वो माना नहीं जाएगा. ठीक, अब देखिए हम लोग छोटी सी बात कर देते हैं कि यहाँ पे सेक्शन 72 है. इट सेज कंटिन्यूएशन ऑफ प्रोसीडिंग्स इन द इवेंट ऑफ डेथ और इंसॉल्वेंसी. ठीक, वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान से पढ़िएगा इसको मार्क कर लीजिए, इंपॉर्टेंट. ठीक, नाउ इट सेज वेयर अ प्रॉपर्टी ऑफ अ पर्सन हैज बीन अटैच्ड अंडर सेक्शन 8
एंड नो अपील अगेंस्ट द ऑर्डर अटैचिंग सच प्रॉपर्टी हैज बीन प्रिफर्ड। और कह रहा है कि अगर किसी बंदे की प्रॉपर्टी अटैच कर दी गई है और उस अटैचमेंट ऑर्डर जो करा गया है उसके अगेंस्ट कोई उसने अपील वगैरह नहीं करी है, या फिर एंड एनी अपील हैज बीन प्रिफर्ड इन अपील ट्रिब्यूनल, ठीक है, और किसी भी तरीके की अपील अपील ट्रिब्यूनल में गई है, ठीक, एंड इन अ केस रेफर्ड टू इन सब क्लॉज वन, मतलब इसकी बात कर रहा है, सच पर्सन डाइज और इज एडजुडिकेटेड एन इंसॉल्वेंट बिफोर प्रिफरिंग एन अपील टू द अपील ट्रिब्यूनल, ठीक। नाउ इट इज सेइंग कि अगर अटैचमेंट का ऑर्डर आ गया है, आपने अपील नहीं करी है, ठीक, और आपको अपील करनी चाहिए थी, नाउ यू डाई, ठीक, या फिर ऐसा हुआ है कि अगर आपकी कोई भी अपील अपीलेट ट्रिब्यूनल में चल रही है और आपकी डेथ हो जाती है, देन द सूट डज नॉट अबेट्स एज इट इज, जो उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव होंगे दे विल कंटिन्यू द अपील बिफोर अपीलेट ट्रिब्यूनल या जहां पे भी अपील चल रही है, ठीक, ये कह रहा है। Now it is saying, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है पढ़ने के लिए आपको, ठीक है ना। अब मेरे को लगता है कि पीएमएलए खत्म हो गया, यहाँ पे पावर दी गई है कि रूल्स बना ले, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि पीएमएलए एक्ट के तहत आप रूल्स भी बना लें, ठीक है ना। अब वगैरह रूल्स टू बी लेड बिफोर पार्लियामेंट, आई एम नॉट सेइंग कि अगर जो भी रूल्स आप बनाएंगे दैट हैज टू बी रेटिफाइड इन फ्रंट ऑफ द पार्लियामेंट, ठीक। तो ये रहा हमारा पीएमएलए एक्ट, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताइए कि इसके बाद मैं कौन सा एक्ट कवर करूं, ऑल्दो आई एम गोइंग टू कवर हिंदू लॉ, लेकिन इसके बाद भी आपको अगर कोई भी एक्ट चाहिए जिसको मैं कवर करूं, यू कैन गो अहेड एंड टेल मी, ठीक है। आई विल राइट माई ईमेल आईडी इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, आप वहां से मेरे को बिल्कुल बता सकते हैं, ठीक है। थैंक यू फॉर वॉचिंग, थैंक यू फॉर वॉचिंग।